हेलो दोस्तों, हमारे चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको पुराने से पुरानी छाती में जमी कफ को निकालने का एक कारगर नुस्खा बताएंगे, जिसकी एक खुराक से ही आपकी खांसी भी ठीक हो जाएगी, आपके अंदर जो बलगम जमा हो गई है नाक या गले में वो भी निकल जाएगी और बंद पड़ी छाती भी आपकी ठीक हो जाएगी। तो चलिए आपको नुस्खा बताते हैं। नुस्खे में आपको चाहिए होगी 1 चम्मच काली मिर्च। इस तरीके से आपने 1 चम्मच काली मिर्च का लेना है। काली मिर्च दोस्तों बहुत ही फायदेमंद है, ये हमारे खाने को बहुत स्वाद बना देती है। काली मिर्च को आपने तवे पर इस प्रकार से सेकना है, लो मीडियम फ्लेम पर। काली मिर्च का प्रयोग दोस्तों रोगों को ठीक करने के लिए किया जाता है। काली मिर्च के काफी अद्भुत औषधीय लाभ मिलते हैं। ये वात और कफ को खत्म कर देती है और कफ या वायु को अंदर से निकाल देती है, जो कि भूख भी बढ़ाती है। दोस्तों, किसी बच्चे को या बड़े को भूख नहीं लगती, तो भूख को बढ़ाने के लिए आप इसका सेवन कर सकते हैं। ये भोजन को अच्छी तरह से पचा भी देती है। लीवर को भी ये हमारे स्वस्थ बनाती है। यदि हम पेट दर्द में इसका सेवन करते हैं तो ये हमारे पेट दर्द को ठीक कर देती है। और कई बच्चों के पेट में कीड़े होते हैं या बड़े लोगों के पेट में भी कीड़े हो जाते हैं, तो उनको निकालने के लिए भी एक कारगर औषधि है। इस तरीके से दोस्तों आपने लो मीडियम फ्लेम पर इसको सेक लेना है, क्योंकि यदि आप ज्यादा तेज आंच करेंगे तो ये जल जाएगी और तिड़क के बाहर निकल जाएगी। तो आपने लो मीडियम फ्लेम रखनी है, उस पर ये भूननी है। अब दोस्तों ये भून चुकी है, इसको एक बर्तन में अलग से निकाल लें। अब इसी गरम तावे पर आपने लौंग लेनी है 1 चम्मच। लौंग को आपने इसी तरीके से भून लेना है लो मीडियम फ्लेम पर। दोस्तों, लौंग में फाइबर की मात्रा भरपूर होती है। ये कब्ज को ठीक कर देती है। गैस और पेट से जुड़ी कई समस्याओं को ठीक करने में ये हमारी मदद करती है। इसके अलावा भुनी हुई लौंग के पाउडर को यदि शहद में मिलाकर खाया जाए तो इससे हमारा जो पाचन है वो दुरुस्त रहता है। पाचन क्रिया चुस्त दुरुस्त रहती है इससे। दोस्तों, शरीर में यदि कोलेस्ट्रॉल जमा हो गया है उसको भी ये निकालने में काफी मदद करती है। ब्लड प्रेशर को सही करती है। धमनियों को ये लचीला बना देती है और धमनियों के काम में सुधार करती है। डायबिटीज के मरीज भी इसका सेवन कर सकते हैं। डायबिटीज के मरीजों के लिए लौंग कारगर होती है। ये शरीर के अंदर इंसुलिन की तरह काम करती है। तो कुल मिलाकर इसके काफी फायदे मिलते हैं। आप इसका भी अलग सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, इस तरीके से हमारी जो लौंग है वो भून चुकी है। अब आपने इसको भी एक बर्तन में निकाल लेना है अलग से, इस तरीके से। अब दोस्तों आपने अदरक लेना है। अदरक को आपने छोटे छोटे टुकड़ों में इस तरीके से काट लेना है। ये काम आप पहले ही करके रखें, ताकि जैसे जब हम काली मिर्च भूने तवे पर और लौंग भूने तो उसके बाद तवा गरम रहता है, तो गरम तवे पर आप इसको एकदम से रख सकते हैं, नहीं तो आपको दोबारा से तवा गरम करना पड़ेगा। इसलिए ये काम आपने पहले ही कर लेना है। इस तरीके से आपने छीलकर काट कर छोटे छोटे टुकड़े ये तवे पर गरम कर लेने हैं, यानी सेक लेने हैं। दोस्तों, ये काम आप गरम तवे पर यानी गैस बंद करके कर सकते हैं, क्योंकि यदि गैस ऑन रखेंगे तो ये ज्यादा जल जाएंगे आपके अदरक के टुकड़े। दोस्तों, अदरक भी एक कारगर औषधि होती है। इसमें सूजन को कम करने के गुण होते हैं। हृदय रोग में ये काफी फायदेमंद होता है। पेट की गैस जिसे हो वो अदरक का सेवन करने से ठीक हो जाती है। बवासीर की बीमारी ठीक हो जाती है इससे। कब्ज और पेट फूलने की समस्या भी इससे ठीक होती है। अदरक को शहद के साथ यदि मिलाकर हर रोज सेवन किया जाए तो इससे सूजन और भूख की कमी जो है वो ठीक हो जाती है। हृदय रोग और पेट के फूलने का भी इलाज इससे कर सकते हैं। पेट रोग, एसिडिटी, ये सब इससे ठीक हो जाती है। खांसी में भी काफी फायदेमंद होता है ये। सांसों से जुड़ी समस्या जिसे हो वो भी इसका सेवन कर सकते हैं। बुखार में इससे काफी फायदा होता है। इसको दोस्तों यदि आप गुड़ के साथ सेवन करते हैं ना तो आंखों को इससे काफी फायदा मिलता है। तो कुल मिलाकर अदरक के काफी फायदे होते हैं। ऐसे तीनों औषधियों के काफी फायदे हमें मिलते हैं। जैसा कि हमने बताया,
आपने इसको ज्यादा नहीं जलाना, बिल्कुल हल्की आंच पर इसको सेक लेना है इस तरीके से। अब दोस्तों हमारी जो अदरक है ये भी सेक लिए हमने, इसको आप अलग करके रखें। और जो भुनी हुई लौंग है और काली मिर्च, इन दोनों को आपने दरदरा सा कूट लेना है। आप चाहे तो इसको दरदरा पीस ले या फिर इसका अच्छे से पाउडर भी बना सकते हैं, आपकी जो इच्छा है वैसा कर लें। तो अब आपको बताते हैं कि आपने नुस्खा कैसे यूज करना है। दोस्तों जैसे छोटे बच्चे होते हैं उनको अक्सर खांसी रहती है या कफ जमा हो जाती है, खासकर सर्दियों में, तो उनको क्या करना है, 1 चम्मच आपने शहद लेना है। इस तरीके से शहद में आपने जो हमने ये मिश्रण बनाया था काली मिर्च और लौंग का, ये कूटकर हमने पाउडर बनाया, इसका दरदरा कूट ले या फिर आप इसको अच्छी तरह से भी चूर्ण बना सकते हैं। आपने 1 चम्मच शहद में इसको डालना है इस तरीके से। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लें। मिक्स करके दोस्तों जैसे छोटे बच्चे होते हैं 5 साल तक के बच्चे, तो उनको आपने 1 उंगली इस तरीके से लें और मुंह में चटा दें उनको। आप किसी भी टाइम उन्हें चटा सकते हैं। और जो 5 साल से ऊपर के बच्चे होते हैं यानी 15 साल तक के बच्चों को आप आधा चम्मच छोटा ये दे सकते हैं इस तरीके से। ये भी आप किसी भी टाइम उन्हें दे सकते हैं, खांसी जुकाम बलगम कफ ठीक करने के लिए उनको दे सकते हैं। और जो बड़े लोग होते हैं वो 1 चम्मच का सेवन कर सकते हैं। दोस्तों इसको आपने 2 टाइम सेवन करना है, सुबह और रात को सोते समय, तो आपको काफी फायदा मिलेगा। और दोस्तों जो हमने अदरक भुने थे इस तरीके से, ये अदरक सेके थे, तो इनको बड़े लोग इस तरह सेवन करें। आपने या तो अदरक को ऐसे ही खा लें या फिर आप इस पर नमक लगाकर खा सकते हैं हल्का सा, या इसको जो हमने शहद का ये बनाया है पेस्ट, इसमें अदरक को लगाकर इसे खा सकते हैं साथ में, तो आपको काफी फायदा मिलेगा। या फिर आप अदरक को ऐसे भी चाट सकते हैं या फिर अदरक का रस इसमें मिलाकर खा सकते हैं पेस्ट में, तो आपको हर तरीके से फायदा मिलेगा। और छोटे बच्चों को अदरक ना दें क्योंकि अदरक स्वाद में तीखा होता है, तो बच्चे इसको पसंद नहीं करेंगे, तो उन्हें बिना अदरक के ही ये नुस्खा दें। बड़े लोग अदरक का रस लें या फिर अदरक को ऐसे ही खा ले सेक कर, या फिर अदरक में ये पेस्ट मिलाकर खा सकते हैं। तो दोस्तों आप भी इस नुस्खे का प्रयोग करके अपनी सालों पुरानी जमा कफ को निकाल सकते हैं, छाती में जमा कफ को निकाल सकते हैं, खांसी को सही कर सकते हैं, बलगम आपकी नहीं निकल रही उसको ठीक कर सकते हैं। यानी कुल मिलाकर ये औषधि एक रामबाण औषधि है, आप इसका प्रयोग जरूर करें। दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी? अच्छी लगी तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर करें और साथ में हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों।